नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। हमारे चैनल होम योर हेल्थ में आप सभी का स्वागत है। आज हम खांसी से रिलेटेड सिरप लेके आए हैं। ये कफनेट कफ सिरप है। ये सूखी खांसी, साथ ही कफ ज़्यादा निकलता है, किसी भी प्रकार की खांसी हो उसमें ये अच्छा काम करता है दोस्तों। ये बच्चे बड़े हर उम्र के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चे 2.5 ml दिन भर में 3 बार और बड़े 10-10 ml दिन भर में 3 बार लेंगे और जल्द ही लाभ दिखने लगेगा। किसी दवा को लेने से पहले किसी चिकित्सक की सलाह जरूर लें दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।